नमस्कार दोस्तों, मेरी साइट पे न्यू और कॉलम की खुदाई का कार्य चल रहा है। तो वीडियो में अब जो इसके आगे कार्य होगा वो मैं आप लोगों को दिखाता रहूँगा। आप लोग वीडियो में देख रहे हैं जेसीबी चल रही है और न्यू और जो है कॉलम है उसका खुदाई साथ साथ में किया जा रहा है। दोनों एक साथ करवाने से ये फ़ायदा रहता है, लेआउट और न्यू का ब्रिक वर्क करने में जो है काफ़ी आसानी रहती है। दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और आगे आप लोगों के लिए वीडियो बनाता रहूँगा। धन्यवाद।